समय की गल है, एक राजा सी जो अपनी 12 सोहनिया तियां दे नाल रहिंदा सी। ओ 12 प्रिंसेस दे नाल एक बहुत ही वड्डे ते सोहणे घर विच रहिंदा सी। राजा अपनियां तियां दा पूरे दिल नाल ख्याल रखता सी, अते जदों भी ओ रात नूं सौण जांदियां सी तां ओ किसे नूं बाहर जाण दी इजाजत नहीं देंदा सी। पर हर सवेरे जदों भी ओ उठदियां सी तां कुछ ना कुछ अजीब हो जांदा सी। इंज लगता सी जिवें उन्हां प्रिंसेसिस दियां जुत्तियां नूं किसे ने सारी रात पा के नच के रख दिता होवे। उस राजा नूं अपनी तियां दे लई हर रोज़ नवीआं जुत्तियां खरीदणियां पैंदियां सी, अते अगले ही दिन ओह सारियां जुत्तियां फिर तो इस्तेमाल कीतियां हुंदियां सी। ना ते राजा ते ना ही उन्हां दे महल दे सिपाही इस जुत्तियां दे राज़ नूं सुलझा पा रहे सी। ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜੋੜੀਆਂ ਇੱਕ ਹੀ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਹਨ? ਹਜ਼ੂਰ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਅਖੀਰ 'ਚ ਰਾਜਾ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜੋ ਵੀ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਸੁਲਝਾਵੇਗਾ, ਉਸ ਦਾ ਵਿਆਹ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਧੀ ਨਾਲ ਕਰਵਾ ਦਿਆਂਗਾ। ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਜਵਾਈ ਬਣਾ ਲਵਾਂਗਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹੀ ਰਾਜਾ ਬਣੇਗਾ। ਤੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ 3 ਦਿਨ ਤੇ 3 ਰਾਤਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬਾਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਕੱਟਣੀ ਪਵੇਗੀ। ਉਸ ਰਾਜ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਵੀ ਮਹਿਲ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਲਈ ਆਏ। ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਉਹ ਉਹਨਾਂ 12 ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਦੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪਹਿਰਾ ਲਾਈ ਬੈਠੇ ਰਹੇ, ਪਰ ਸਮਾਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਗਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਰਾਜ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਤੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ। ਆਖਰਕਾਰ ਇੱਕ ਨੇਕ ਦਿਲ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮਹਿਲ ਦੇ ਵੱਲ ਚੱਲ ਪਿਆ। ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਇੱਕ ਬੁੱਢੀ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗਰੀਬ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਕੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਖਾਣ ਲਈ ਕੁਝ ਦੇਵੇਂਗਾ? ਉਸ ਗੱਭਰੂ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੈਗ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਸਾਰਾ ਖਾਣਾ ਉਸ ਗਰੀਬ ਬੁੱਢੀ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਜਨਾਨੀ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੋਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਉਸ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਉਹ ਜਨਾਨੀ ਜਾਣਦੀ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਬਾਕੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਖ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਉਸਨੇ ਖਾਣੇ ਦੇ ਬਦਲੇ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਾਦੂਈ ਕੇਪ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਜਾਦੂਈ ਕੇਪ ਨੂੰ ਲੈ ਲੈ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਪਾਵੇਂਗਾ ਤੂੰ ਅਦ੍ਰਿਸ਼ ਹੋ ਜਾਵੇਂਗਾ। ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ 12 ਵੱਜਣਗੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਇਸ ਕੇਪ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਵੀਂ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦੇ ਰਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇਂਗਾ। ਪਰ ਧਿਆਨ ਰਵੇ, ਉਹ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸਿਸ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਪੀਣ ਨੂੰ ਦੇਣ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਪੀਵੀਂ। ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਉਸ ਕੇਪ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮਹਿਲ ਦੇ ਵੱਲ ਚੱਲ ਪਿਆ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਮਹਿਲ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਿਆ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦੇ ਰਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਆਇਆ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਦੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਬਾਹਰ ਪਹਿਰਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਇੱਕ ਗਲਾਸ ਵਿੱਚ ਨਿੰਬੂ ਸ਼ਰਬਤ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇਗੀ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਿੰਬੂ ਸ਼ਰਬਤ ਖਾਸ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਣਾਇਆ, ਇਹਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰੋ। ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਉਸ ਬੁੱਢੀ ਜਨਾਨੀ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਉਹ ਸ਼ਰਬਤ ਪੀ ਲਿਆ। ਸ਼ਰਬਤ ਨੂੰ ਪੀਂਦੇ ਸਾਰ ਉਹ ਗਹਿਰੀ ਨੀਂਦ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਉਹ ਖਰਾਟੇ ਮਾਰਦੇ ਹੋਏ ਇੱਕ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਸੌਂ ਗਿਆ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਨੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਸਵੇਰ ਹੋਈ ਤਾਂ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਡਰ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਦੂਈ ਕੇਪ ਪਾ ਕੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਦੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਦੂਜੀ ਰਾਤ ਉਹ ਫਿਰ ਤੋਂ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਦੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪਹਿਰਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇਸ ਵਾਰ ਦੂਜੀ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਸ਼ਰਬਤ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਈ। ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਪਹਿਰਾ ਦਿੰਦੇ ਦਿੰਦੇ ਕਾਫੀ ਪਿਆਸ ਲੱਗ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਰਾਤ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਬਿਨਾਂ ਸੋਚੇ ਉਸਨੇ ਉਹ ਸ਼ਰਬਤ ਪੀ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਤੋਂ ਗਹਿਰੀ ਨੀਂਦ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਅਗਲੀ ਸਵੇਰ ਜਦ ਉਹ ਜਾਗਿਆ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਉਸ ਬੁੱਢੀ ਜਨਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ। ਪਰ ਧਿਆਨ ਰਵੇ, ਉਹ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਪੀਣ ਨੂੰ ਦੇਣ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਪੀਵੀਂ। ਜ਼ਰੂਰ ਉਸ ਸ਼ਰਬਤ ਵਿੱਚ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਨੇ ਨੀਂਦ ਦੀ ਦਵਾਈ ਮਿਲਾਈ ਹੋਣੀ। ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਰਾਜਾ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ
दो दिन बीत गए ते तू हाले तक उन्हें जुतियां दे राज नू नहीं सुलझाया। जे तू अज रात भी इनू नहीं सुलझाया तो तेन बाकी की जिंदगी जेल विच कटनी पाएगी। राजा एक गल कह के उथों चला गया। उस नौजवान नू आज किसी भी कीमत ते उस राज नू सुलझाना सी। उसी रात आखरी वार वह फिर तो प्रिंसेस दे कमरे दे बार पैरा देन लग्या। इस वार सब तो छोटी प्रिंसेस संतरे दा शरबत लेके बार आई, पर इस वार वो नौजवान चुकन्ना सी। अते जदों प्रिंसेस उथों चली गई उसने उस शरबत नू गमले विच सुट दिता। अद्धी रात हो गई सी। उस नौजवान ने जादुई केप पाया अते गायब हो गया। हौली जेहे उने प्रिंसेस दे कमरे दा बूहा खुलिया ते उसने जो वेख्या वो वेख के हैरान हो गया। सारियां प्रिंसेस अपने सब तो सोने बॉल गाउन्स पा के वाला नू समार के मेकअप करके नवियां जुतियां पाईयां हुईयां सी। चलो वेखते हां कि वो नौजवान सौ गया कि नहीं, एक प्रिंसेस ने दरवाजा खोल के बाहर झांकिया अते दूजी ने दीवार ते अपने कान लाए। उसे वेले उस नौजवान नू ध्यान आया कि उन्हूं खराटियां दी आवाज करनी होवेगी। सब तो वड्डी प्रिंसेस ने बेड नू एक पासे सरका दिता अते तीन वार ताड़ी वजाई। बेड के दूजे पास्यों एक लुकिया होया रस्ता खुल गया। उस नौजवान नू अपनिया अखां ते विश्वास नहीं हो रहा सी। एक एक करके सारी प्रिंसेस उस रस्ते तो बाहर गईयां अते नौजवान भी उन्हां दे पिछे चला गया। ये लुकिया होया रस्ता पौड़ियां दे वल जा रहा सी जिथों 100 पौड़ियां थले वल जा रहीयां सन। उदों ही उस नौजवान दा पैर गलती नाल एक प्रिंसेस दी स्कर्ट ते पै गया। ओह, किसी ने मेरी स्कर्ट ते पैर रख्या। ओहो, पागल उतों ही होनी। जदों पौड़ियां खत्म हो गईयां तां ओह जंगल विच पहुंच गईयां। ओह उच्चे दरख्तां विचों गुजर रहीयां सन जिन्हां दीयां सोहणीयां चिट्टीयां डालां सन। नौजवान ने एक डाल तोड़ी ते उन्हां दा पिछा कीता। काफी समा चलण तों बाद ओह सारीयां प्रिंसेस एक नदी किनारे जाके रुक गईयां। उस नदी विच 12 कश्तियां सन जिन्हां विच 12 प्रिंस उन्हां दी राह वेख रहे सी। ओह सारीयां प्रिंसेस कश्ती विच जाके बह गईयां अते ओह नौजवान आखरी कश्ती विच बह गया। किश्ती अज कुछ भारी लग रही है, जिवें कोई होर वी इहदे विच बैठा होवे। अजीब है, सुपने वेखना बंद कर। नदी पार करके ओह सारे एक वड्डे चमकदार महल विच पहुंचे अते उन्हां नू अंदरों संगीत सुनाई दे रहा सी। जदों उस नौजवान ने बारी तो तकिया उसने वेख्या काफी लोग अंदर नाच रहे सी। जिवें ही सारियां प्रिंसेस महल दे अंदर गईयां ओ नचण लगियां। ओ नचदे नचदे थक गईयां पर फिर भी नचदियां रहियां अते इसे लई उन्हां दियां जुतियां पाईयां हुईयां लग रहियां सी। नौजवान अपनी भुख नूं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा सी, इसे लई उसने टेबल ते पिया केक दा टुकड़ा चुक के खा लिया। सब तो छोटी प्रिंसेस ने ए वेख्या। मेरा केक हवा विच उड़ रहा है जिवें कोई अदृश्य इंसान उहनूं खा रहा होवे। बकवास बंद कर। नौजवान ने सब दियां नजरां बचा के सुनहरा कप टेबल तों चुकिया। प्रिंसेसिस सवेर होण तक नचदियां रहियां। फिर ओह किश्ती च बह के नदी पार कर गईयां। जंगलां विचों गुजरदे होए पौड़ियां तों चढ़दे होए आखिरकार ओह अपने महल विच फिर तों पहुंच गईयां। पर उन्हां दियां जुतियां फिर तों पाईयां होईयां सी। ओह नौजवान बहुत खुश होया क्योंकि उसने आखर पाईयां होईयां जुतियां दा राज जो सुलझा लिया सी। कुछ देर बाद राजा उस नौजवान दे कोल गया। तेरा वक्त आज खत्म हो गया, की तू इस राज नू समझ सकया? जी हाँ हुजूर, मैनू पता चल गया। ते फिर उसने राजा नू सारी हकीकत दसी। राजा ने पहला उदियां गल्लां ते विश्वास नहीं कीता, पर जदों नौजवान ने राजा नू जंगल तों लिती हुई चिट्टी डाल ते चमकदार महल तों लिता होया सुनहरा कप विखाया तां राजा नू यकीन हो गया कि उह सच बोल रहा सी।
ਅਤੇ ਫਿਰ ਰਾਜਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਵਚਨ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਸੰਦ ਦੀ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਚੁਣ ਕੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਉਹ 12 ਪ੍ਰਿੰਸੈਸਿਸ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਹੁਣ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਰ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਅਤੇ ਛੋਟੀ ਪ੍ਰਿੰਸੈਸ ਵਿਆਹ ਕਰਕੇ ਹੱਸਦੇ ਖੇਡਦੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਲੱਗੇ। साल पहला इस धरती दे दूर दराज इलाके विच एक बहुत सोहनी कुड़ी रहिंदी सी, सिंड्रेला। उहदी मां नूं गुजरे बहुत साल हो गए सी। उहदे प्यो ने ही उहनूं पाल पोस के वड्डा कीता सी। जद सिंड्रेला दे पिता जी ने दूजा व्याह कीता तां उहदे जीवन विच बहुत बदलाव आया। उसके प्यो की नवी घरवाली ते उहदी दो बेटियां मतरेय प्यो दे घर रहण वास्ते आ गए। पहली बार जदों ओ मिले उदों तो ही मतरेई मां नूं सिंड्रेला एक अख नहीं पांदी सी। ओ ते उहदियां बेटियां सिंड्रेला की खूबसूरती नूं वेख के अते दयालु दिल तो बहुत जलन करते सी। सिंड्रेला दियां भैणां सिंड्रेला जिन्नियां सोहणियां नहीं सन, एना ही नहीं ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲੀਆਂ ਅਤੇ ਵਿਗੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵੀ ਸੀ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਲੰਮੀ ਯਾਤਰਾ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਇਹੀ ਉਹ ਸਮਾਂ ਸੀ ਜਦ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਦੀ ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਅਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਨਰਕ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਜਦ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਬਗੀਚੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਪੰਛੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆਈ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਇਸ ਬਾਲਕਨੀ ਵਿੱਚ ਰਹੇਂਗੀ, ਘਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰੇਂਗੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਇਹਨਾਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮਣਾ ਫਿਰਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ। ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਸ ਤੇ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ। ਬੇਬਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਕੀਤਾ। ਉਸਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਕੀਆਂ ਤੇ ਬਾਲਕਨੀ ਵਿੱਚ ਚਲੀ ਗਈ। ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੋਂ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਘਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਆਪ ਹੀ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਥੱਕ ਜਾਂਦੀ ਪਰ ਨਾ ਹੀ ਉਹਦੀ ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਮਤਰੇਈ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਦਇਆ ਆਂਦੀ। ਫਰਸ਼ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਕਰ, ਕੀ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮਿੱਟੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਂਦੀ? ਕੀ ਤੂੰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਧੋਤੇ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਡਰੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਦੇ ਕੋਲ ਚੂਹਿਆਂ ਅਤੇ ਖਿੜਕੀ ਤੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਪੰਛੀਆਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਸਰਦੀ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੇ ਲਈ ਰਾਤ ਦੇ ਵੇਲੇ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਥੱਲੇ ਚਿਮਨੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਸੇਕ ਲੈਂਦੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸੋ ਜਾਂਦੀ। ਐਂਜੀ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਗਏ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਮੁਨਾਦੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਸਾਡੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਹਿਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਾਵਤ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਵਿਆਹ ਦੇ ਲਈ ਲਾਇਕ ਸਾਰੀ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦਾਵਤ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦਾ ਨਿਯੋਤਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਮਤਰੇਈ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਉਹ ਭੱਜਦੇ ਹੋਏ ਘਰ ਗਈਆਂ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ। ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇੱਕ ਨੂੰ ਚੁਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਹਿਲ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਸਕਾਂਗੇ, ਹੈ ਨਾ ਮਾਂ? ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਲਈ ਗਾਊਨ ਤੇ ਜੁੱਤੇ ਖਰੀਦਣੇ ਹੋਣਗੇ। ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਖਰੀਦਦਾਰੀ ਕਰਕੇ ਆਈਏ। ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਬਾਹਰ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਉੱਥੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਉਦਾਸ ਹੋ ਗਈ। ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਸੀ। ਮਤਰੇਈ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਗਾਊਨ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਆ ਗਏ ਸੀ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਤੇ ਖੁਦ ਨੂੰ ਦੱਸਦੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਹੋਵਾਂਗੀਆਂ। ਆਖਰ ਉਹ ਦਿਨ ਆ ਹੀ ਗਿਆ। ਮਤਰੇਈ ਭੈਣਾਂ ਅੱਜ ਛੇਤੀ ਉੱਠ ਗਈਆਂ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ। ਸਿੰਡਰੇਲਾ, ਸਿੰਡਰੇਲਾ, ਛੇਤੀ ਇੱਥੇ ਆ। ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਤੂੰ? ਛੇਤੀ ਸਾਡੇ ਨਹਾਉਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ। ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਸਿੰਡਰੇਲਾ ਨੇ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕੀਤੀ। ਆ, ਜ਼ਰਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬ੍ਰਸ਼ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਵਾਲ ਤੋੜਨੇ ਨੇ ਕੀ? ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਦੋਵੇਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸੀ।
तुसी दोवें बहुत सोहनिया लग रही हो। सिंड्रेला ने अपनी पूरी हिम्मत जुटा के मतरेई मां नूं पुछया कि मैं भी पार्टी विच आ सकती हाँ। कौन, तू? हाँ, उन्होंने सारिया जवान कुड़िया नूं बुलाया। पार्टी दे लई तेरे कोल कोई कपड़े भी ने? राजकुमार नूं अपने लई राणी चाहिदी है, नुकराणी नहीं। चलो कुड़ियो, पार्टी दे लई देर हो रही है, ते तुसी याद रखना, सोण तो पहला सारे काम हो जाने चाहिदे ने। मतरेई मां ते भैणा पार्टी दे लई निकल गईयां अते घर विच कल्ली सिंड्रेला रोण लगी। मैं पार्टी विच क्यों नहीं जा सकती? जे आज मेरे माँ प्यो हुंदे ता ए सब ना हुंदा। उसे वेले एक चमकदार रोशनी नजर आई। पहला सिंड्रेला समझ नहीं सकी कि वो की सी। वो रोशनी नू एक टक वेखी जा रही सी, ते अचानक उस रोशनी दे विच्चों एक खूबसूरत परी नजर आई। मेरी प्यारी सिंड्रेला, रो ना, तुम ही महल दी पार्टी विच जावेंगी। सिंड्रेला नू अपनी अखां ते यकीन नहीं होया। उसने हड़बड़ा के पुछया कि मैं जा सकती हाँ? मेरी हालत तो वेखो। चिंता ना कर, मैं हाँ ना तेरी मदद दे लई। मैनू एक कद्दू ते सात चूहे लिया के दे। सिंड्रेला नू समझ नहीं आ रहा सी कि उनू यह चीजा क्यों चाहिदियां ने, पर उसने उही कीता जो उनु किया गया। पहला वो रसोई च गई ते वड्डा जिहा कद्दू ले आई। फिर वो बालकनी विच गई ते अपने चूहे दोस्तां नू लेके फिर तो थल्ले आई। परी ने अपनी जादुई छड़ी नाल कद्दू नू एक सोहनी बग्गी विच बदल दिता। फिर वो चूहियां वाल मुड़ी। उन्हां विचों एक ड्राइवर बन गया ते बाकी छे सोने चिट्टे कोड़ियां विच बदल गए। हैरान हुई सिंड्रेला बग्गी ते कोड़ियां नू वेख रही सी। उसे वेले परी उदे वल मुड़ी। जद उन्हें अपनी जादुई छड़ी नाल सिंड्रेला नू छूया ता उदी पुरानी ड्रेस एक खूबसूरत पार्टी गाउन विच बदल गई अते उसते पैरां दियां चप्पलां सोहणियां कच्च दे जुत्ते विच बदल गईयां। मैं राजकुमारी दी तरह नजर आ रही हां। हुण पार्टी विच जाण दा समा हो गया, पर भुल्ली ना, जिवें ही घड़ी विच 12 वजन तू घर चली आई, क्योंकि उहदे बाद तू पहलां वर्गी ही हो जावेंगी। सिंड्रेला ने परी दी गल्लां नूं ध्यान नाल सुनिया। फिर वह बग्गी विच बैठी अते महल वल चल पई। उसकी सोहनी बग्गी महल दे सामने जाके रुक गई। जद सिंड्रेला खूबसूरत दरवाजियां विच्चों हुंदी हुई महल विच दाखल हुई तां सब दियां अखां उनू ही तक रहियां सन। वह बहुत सोहनी ते खानदानी नजर आ रही सी। उहदी मतरेई मां ते मतरेई भैणां भी इन्नी सोहनी कुड़ी नूं वेखदियां ही रह गईयां। वह उनू पछाण भी नहीं सकियां। अचानक पौड़ियां ते राजकुमार नजर आया। सिंड्रेला सचमुच पार्टी विच मौजूद सारी कुड़ियां विचों सब तो सोहनी लग रही सी। राजकुमार नू पहली नजर विच इस एनी सोहनी कुड़ी नाल प्यार हो गया। सारे उनू बड़ी उत्सुकता नाल वेख रहे सी। राजकुमार हौली हौली अग्गे वध्या। मतरेई भैणा बहुत खुश होईयां ये सोच के कि राजकुमार उना वाल वद रहा है। ओह, वो मेरे वाल आ रहा है। नहीं, वो मेरे कोल आ रहा है। पर राजकुमार अग्गे वध्या ते सीधा सिंड्रेला दे सामने रुक गया। हे सुंदरीये, की तू मेरे नाल नचना पसंद करेंगी? सिंड्रेला ने बड़े अदब नाल हां किया। राजकुमार ते सिंड्रेला ने उत्सुकता नाल वेख रहे सारे मेहमाना दे विच नचना शुरू कीता। सिंड्रेला संगीत ते नृत्य तो इन्नी प्रभावित हो गई कि उन्हें लग्या जिवें महल विच राजकुमार ते ओ बस दोवें ने। ओ दोवें देर रात तक नचते रहे।
सिंड्रेला नू पता ही नहीं चलिया कि किन्ना वक्त गुजर गया है। अचानक उसकी नजर कड़ी ते पई। अद्धी रात हो चुकी सी। उसे वेले सिंड्रेला नू परी दी चेतावनी याद आई, जिवें ही कड़ी विच 12 वजन तू घर आ जावी, क्योंकि उसके बाद तू पहला वर्गी हो जावेंगी। हड़बड़ी विच उसने राजकुमार नू उथे ही छड़िया ते भज्जण लगी। जदों मैल दियां पौड़ियां उतर रही सी, उसकी एक जुत्ती उथे ही रह गई ते उहदे कोल उसनू वापस लैण जाण दा वी समां नहीं सी। जिवें ही उह बाहर पहुंची, घड़ी विच 12 वज गए अते फिर तो सब कुछ उवें ही हो गया जिवें पहलां सी। जद राजकुमार उहदे पिछे भज्जिया तां उसनू उह जुत्ती पौड़ियां ते मिली। लभो कि इस जुत्ती दी मालकिन कौन है, फिर भावें राज दी हर एक कुड़ी नू मिलना पवे, उसनू लभ के लियाओ। सिंड्रेला साह चढ़े हुए घर पहुंची ते सीधी बालकनी विच गई। उह राजकुमार दे नाल गुजारे गए समय बारे सोचण लगी। उसनू पता सी कि उहदे कोल कोई मौका नहीं है, पर फिर भी उसनू राजकुमार नाल प्यार हो गया सी। राजकुमार दे लई उस कुड़ी नू लभना नामुमकिन सी, ते जे उह लभ वी लैंदा तां वी पछाण नहीं सकणा सी। राजकुमार दे आदमी राज दे घर घर जा के उस जुत्ती दी मालकन नू लभण लगे, पर वो जुत्ती किसी भी कुड़ी दे पैर विच फिट नहीं आ रही सी। आखर विच राजकुमार दी आदमी सिंड्रेला दे घर पहुंचे। सिंड्रेला राजकुमार दी गड्डी नू घर दे सामने वेख के बहुत खुश हुई। जिवें ही सिंड्रेला कमरे तो बाहर जान लगी, उसकी मतरेई मां उनू दरवाजे ते खड़ी नजर आई। तू किथे चल पई, तू भी जुत्ता पा के वेखेंगी की? ताना मारते हुए हसते हुए मतरेई मां ने बालकनी दा दरवाजा बंद कर दिता। नहीं, कृपा करके दरवाजा खोलो, कृपा करके। मैनू तो तेरे ते हासा आ रहा है, राजकुमार ते तेरे विच की मुकाबला। आदमी ने पहला पतली भैन नू जुत्ती पवाई, पर ओ उदे पैरां दे लई बहुत छोटी सी। वेखो, ए मेरे पैर विच किन्नी चंगी तरह नाल आ गई है। फिर मोटी भैन ने कोशिश कीती, पर जुत्ती उदे पैरां विच भी पूरी नहीं आ रही सी। शायद सानू दूजे पैर विच कोशिश करनी चाहीदी है। उन्हां ने बहुत कोशिश कीती पर नाकाम रहियां। सिंड्रेला ने खिड़की वाल दौड़न दी आखरी कोशिश कीती, पर खिड़की बहुत उपर सी। ओ रोन लगी। ओनू रोंदा वेख के ओदे चूहे दोस्त ओदे कोल आए। मेरी मतरेई मां ने मैनू बंद कर रखे, चाबी उसे दे कोल होवेगी। चूहा दरवाजे दे थल्यों फिसल के बाहर गया। मतरेई मां दरवाजे ते राजकुमार दे आदमियां दे नाल खड़ी हुई सी। तुसी कल क्यों नहीं आ जांदे? अज बहुत थकी हुई है ते उदे पैरां विच भी सोजश है। चूहे ने मतरेई मां दी स्कर्ट तो खुद दी चाबी कढ लई ते उपर वल दी दौड़िया। उन्हें चाबी दरवाजे दे थल्यों सरकाई। चाबी वेख के सिंड्रेला बहुत खुश हुई। दरवाजा खोल के उह छेती नाल थल्ले अल भज्जी। ओए, तू बाहर किवें निकल आई? कृपा करके रुक जाओ, जाओ ना, मैं भी जुत्ती पा के वेखनी है। मतरेई मां ते भैणा ने यह सुन के जोर जोर नाल हसना शुरू कर दिता। शांत हो जाओ, ए राजकुमार दा हुकम है कि राज दी हर एक कुड़ी नू कोशिश करनी चाहिदी है। जदों सिंड्रेला ने जुत्ती पाई, सारे वेख के हैरान रह गए, क्योंकि वो जुत्ती उहदे पैरां विच चंगी तरह नाल फिट आ गई सी। सुंदर कुड़िए, की ये जुत्ती तेरी है? सिंड्रेला ने गर्दन हिला के हामी भरी। कृपा करके साडे नाल महल चलो। सिंड्रेला उन्हां दे नाल महल विच गई अते उन्हां ने उसनू राजकुमार दे सामने पेश कीता। जिवें ही राजकुमार ने सिंड्रेला दी अखां विच वेख्या, उह जाण गया कि उस रात उसने उसे दे नाल नृत्य कीता सी। उसने सिंड्रेला दा हाथ फड़िया। आखिर मैं तैनू लभे लिया, की तू मेरे नाल व्याह करेंगी?
खुशी दे हंजू भरिया अखां नाल उन्हें राजकुमार दा प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। उन्होंने ब्याह कीता ते खुशी नाल जीवन बिताण लगे। समय दी गल है, एक पति ते पत्नी दा जोड़ा सी। ओना दे कोई जुआक नहीं सी, पर ओना नू एक बेटी दी बड़ी इच्छा सी। कुछ दिना बाद ओना नू जुआक होण वाला सी। एक दिन ओना नू बारी दे बाहर एक लेट्यूस गार्डन दिखया। ओदों तो ओनू ओथों लेट्यूस खाण दी इच्छा होई। पता नहीं कदों मैं ओ लेट्यूस खा पावंगी। ओना दी भुख कट होण लगी अते तबीयत भी खराब रहण लगी। एक दिन ओना दे पति नू बड़ी फिकर होई अते ओना ने वादा कीता कि ओ ओदे लई मुट्ठी पर लेट्यूस लेके आवेगा। तू फिकर ना कर, मैं तेरे लिए लेट्यूस ले आवांगा। पर ओदे विच बहुत खतरा है। ओ कर सी एक डायन दा अते ओदे चारों पासे उच्चियां उच्चियां कंधा सी, जिदे उत्ते चढ़न दी कोई सोचदा भी नहीं सी। ओ पूरा जोर ला के उस कंध ते चढ़िया। गार्डन विच गए अते ओना ने मुट्ठी भर के लेट्यूस कढ़िया। ओना दी पत्नी ने बड़े चा नाल लेट्यूस खादा अते चंगा महसूस करन लगी। पर एक मुट्ठी लेट्यूस नाल ओदा जी नहीं भरिया। अगले दिन ओना दे पति फिर उस गार्डन विच आए, पर इस वारी ओ डायन ओथे ही खड़ी सी। एनी हिम्मत के मेरे गार्डन विच आके मेरे लेट्यूस चोरी कर दे हो। मेरी पत्नी पेट से है ते ओनू तुहाडे लेट्यूस बहुत पसंद ने। तू मैनू पूछ ता सकदा सी? असी सारे तुहाडे तो दर्द हैं, लग्या सी तुसी हाँ नहीं कहोगे, मैनू माफ कर दवो। माफ कर दवा? तेनू ता सजा मिलेगी। जे मेरी पत्नी ने लेटिस नहीं खाता तो वो बीमार हो जाएगी ते बच्चे नू भी बड़ी परेशानी होवेगी। प्लीज फिर क्यों ना एक सौदा करिए। तेनू जिन्ना चाहिदा एतो लेट्यूस ले जा, पर एक शर्त ते। तुआडे बच्चे दा जन्म होंदे ही मेनू दे दवोगे? डर दे मारे ओना ने हां कह दिता। कुछ दिना बाद कुड़ी होई अते डायन आके ओनू ले गई। उन्हें ओदा नाम रखिया रैपुंजल, क्योंकि जेड़े लेट्यूस ओदी मां खांदी सी उन्हां दा नाम भी ओही सी। उस डायन ने रैपुंजल दा बड़ा ख्याल रखिया। 16 साल दी हुंदे हुंदे ओ बड़ी सोहणी हो चुकी सी। ओदा घर जंगल दे विच एक बहुत ऊंची इमारत विच सी अते इस इमारत विच पौड़ियां नहीं सी, सिर्फ उपर एक बारी सी। डायन ने कदे भी इस मुटियार दे बाल नहीं कट्टे सी। उनू मिलन आंदी तां थल्ले तो आवाज दिंदी, रैपुंजल, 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 अपने सोने वर्गे बाल तां थल्ले कर, तुहाडी मम्मी हा। अपनी बारी चों रैपुंजल अपने सोने वर्गे बाल थल्ले कर दी अते ओस दे सहारे ए डायन उपर चढ़ जांदी। ए सालां तक चलदा रहा। एक दिन ओस जंगल विच एक प्रिंस आया शिकार करन।
अते उने एक सुरीली आवाज नू सुनिया गाना गांदे। किन्नी सुरीली आवाज है। उन्ने सोचिया अते आवाज वल नू तुर पया। रैपुंजल दी इमारत दे कोल आके उने खब्बे देखिया फिर सज्जे, पर कोई पौड़ी वोड़ी नजर नहीं आई। ओ आवाज हर रोज प्रिंस नू ओथे खिच के ले आंदी सी, पर ऊपर चढ़ना नहीं हो सकिया। एक रात इमारत दे वल जांदे होए उनु थल्ले दायन दिखी। रैपुंजल, रैपुंजल, अपने सोने वर्गे बाल तां थल्ले करो। तुआड़ी मम्मी हा। अपनी बारी चों रैपुंजल ने अपने सोने वर्गे बाल थल्ले कीते। अगले दिन सूरज डुबदे ही प्रिंस ओथे गया अते आवाज देके चिल्लाया, रैपुंजल, रैपुंजल, अपने सोने वर्गे बाल थल्ले करो, मैं तुहाड़ी मम्मी हाँ। अपनी मां तो अलावा पहली बार किसे मनुख नू देख के रैपुंजल थोड़ी डर गई। तुसी मम्मी नहीं हो, क्यों आए हो एथे? डरन दी कोई गल नहीं है, तुआड़ी आवाज सुन के तुआड़ी आवाज नाल प्यार हो गया है। आवाज किस दी है, बस यही वेजना है। रैपुंजल नू प्रिंस दिया गल्ला चंगिया लगिया अते हुण ओनू डर नहीं रहा। कुछ समय तो सब कुछ सही चल रहा सी अते डायन नू भी कोई पणक नहीं लगी। एक दिन प्रिंस ने रैपुंजल नाल व्याह दी गल कीती। तुसी मेरे नाल व्याह करोगे? रैपुंजल ने खुशी खुशी हाँ कीती। पर रैपुंजल नू थले जान दा कोई तरीका नहीं सूझ रहा सी। अचानक एक आइडिया आया। हर वारी प्रिंस कपड़े दा एक टोटा लेके आंदा सी, रैपुंजल उन्ना नू जोड़ के एक रस्सी बना रही सी। पर एक दिन रैपुंजल ने एक गलती कर दित्ती अते ओदे मुंह चों एक गल निकल गई। मम्मी तुहाडे नालों ज्यादा छेती तां प्रिंस चढ़दा है। प्रिंस? कौन प्रिंस? कौन प्रिंस? डायन नू समझ आ गया कि कुछ गड़बड़ है अते ओ चिल्लाण लगी। तू मैनू धोखा दित्ता? मैं तेनू बाहर दी दुनिया तो बचाना चाहती सी। डायन ने गुस्से दे मारे रैपुंजल दे सोने सोने वर्गे बाल कट दित्ते। अते उनू एक दूर दराज दे रेगिस्तान भेज दिता। उस रात डायन कार विच प्रिंस दे आन दी उड़ी कर रही सी। थोड़ी देर विच प्रिंस दी आवाज आई, रैपुंजल, रैपुंजल, अपने सोने वर्गे बाल ता थल्ले करो, तुहाडा प्रिंस हाँ। डायन ने रैपुंजल दे बाल थल्ले कर दिते। उपर कौन है ना जानदे होए प्रिंस चढ़न लग पया। उथे रैपुंजल नहीं बल्कि डायन दिखी। ओ समझ गया कि कुछ बुरा होया है। डायन ओदे वल आ रही सी कि प्रिंस घबरा के डिग पया। आहा,
ਛੋਟੇ ਸੀ ਤੇ ਪ੍ਰਿੰਸ ਬਚ ਗਿਆ ਪਰ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਕੰਡੇ ਲੱਗਣ ਕਰਕੇ ਉਹ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਬਿਨਾਂ ਦੇਖੇ ਪ੍ਰਿੰਸ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮਦਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਰੈਪੁਨਜ਼ਿਲ ਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਹੋਏ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਫਲ ਮਿਲੇ ਤੋੜ ਕੇ ਖਾਧੇ ਤੁਰਦੇ ਤੁਰਦੇ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਗਿਆ ਕਿ ਰੇਗਿਸਤਾਨ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅਚਾਨਕ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਸੁਰੀਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਾਈ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਉਹ ਪਛਾਣਦਾ ਸੀ ਉਹ ਉਸ ਆਵਾਜ਼ ਵੱਲ ਤੁਰਨ ਲੱਗਿਆ ਚਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਰੈਪੁਨਜ਼ਿਲ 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 ਨੇ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਛਾਣ ਲਈ ਪ੍ਰਿੰਸ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਦੌੜ ਪਈ ਦੋਨੋਂ ਕਿੰਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਮਿਲਦੇ ਹੀ ਦੋਨੋਂ ਗਲੇ ਲੱਗੇ ਅਤੇ ਉਹ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਰੈਪੁਨਜ਼ਿਲ ਦੇ ਹੰਝੂ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਉੱਤੇ ਡਿੱਗੇ ਅਤੇ ਅਚਾਨਕ ਇੱਕ ਚਮਤਕਾਰ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਪ੍ਰਿੰਸ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਦੇਖਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਇਹ ਦੇਖ ਕੇ ਰੈਪੁਨਜ਼ਿਲ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ ਦੋਨੋਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦੇ ਕਿੰਗਡਮ ਗਏ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਦੋਨੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਸ਼ ਰਹੇ।